वेलकम टू ऑल ऑफ यू इन आइडेंटिफाई नेचर। समुद्र जहां लाखों करोड़ों जलीय जीव रहते हैं, साथ ही साथ आकाश में उड़ने वाली पक्षियां भी इन पर निर्भर रहती हैं। तो आज आप यही समुद्र पर निर्भर रहने वाली पक्षियों के बारे में जानेंगे। नाउ लेट्स स्टार्ट 5 सी बर्ड पार्ट 1। फर्स्ट, गल बर्ड या सीगल। सीगल एक अच्छी तैराक और डाइवर होती हैं। यह यूरोप अफ्रीका महादेश में पाई जाती है। इनका वजन 160 ग्राम से लेकर के 1.5 केजी के आसपास होता है। इनकी लगभग 54 प्रजातियां पाई जाती हैं, जिसमें से कुछ प्रजातियां ये हैं, येलो लेग्ड गल, ब्लैक टेल गल, व्हाइट आई गल, ग्रे गल, सिल्वर गल, लिटिल गल। सेकंड, एल्बेट्रोस। एल्बेट्रोस बड़ी समुद्री चिड़िया है जो ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, अमेरिका में पाई जाती है, जिनका वजन 7 से 9 केजी के आसपास होता है। यह आसमान में लगभग 127 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकता है। इसकी लगभग 22 प्रजातियां हैं, जिसमें से मात्र 12 प्रजातियां ही सुरक्षित हैं और बाकी 8 प्रजातियां विलुप्त होने की कगार पे हैं। इनकी कुछ प्रजातियां ये हैं, ब्लैक फुटेड एल्बेट्रोच, ग्रे हेडेड एल्बेट्रोच, ब्लैक ब्राउन एल्बेट्रोच, व्हाइट कैप्ड एल्बेट्रोच। थर्ड, लून बर्ड्स। लून्स एक गोताखोर और अच्छी स्विमर होती है जो नॉर्थ अमेरिका और नॉर्दर्न यूरेशिया में पाई जाती है, जिनका वजन 2 से 8 किलोग्राम का होता है। यह केवल घोंसला बनाने के लिए ही धरती पर आती है, बाकी समय यह पानी में ही रहती है। इसकी 5 प्रजातियां हैं जो ये हैं, रेड थ्रोट लून, पैसिफिक लून, कॉमन लून, येलो बिल्ड लून, आर्कटिक लून। फोर्थ, ग्रे बर्ड्स जो अमेरिका और यूरेशिया में पाए जाते हैं, जिनका वजन 120 ग्राम से लेकर 2 केजी के आसपास होता है। ये ज़्यादातर मीठे पानी में रहते हैं, लेकिन इनकी कुछ प्रजातियां खारे पानी में भी रहती हैं। इनकी 22 प्रजातियां हैं, जिसमें 6 विलुप्त हो चुके हैं। इनकी कुछ प्रजातियां ये हैं, हॉर्न ग्रेब, यार्ड ग्रेब, रेड नेक्ड ग्रेब, वेस्टर्न ग्रेब। फिफ्थ, पेलिकन्स। पेलिकन एक बड़ी समुद्री चिड़िया है जो अपने लंबी चोंच और थ्रोट पाउच की वजह से जाना जाता है। इसकी वजन 3 केजी से लेकर 7 केजी के आसपास होता है। यह लगभग सभी महादेशों में पाया जाता है, बस अंटार्कटिका को छोड़ के। इसकी लगभग 8 प्रजातियां हैं, जिनकी कुछ प्रजातियां ये हैं, ब्राउन पेलिकन, ग्रेट व्हाइट पेलिकन, स्पॉट बिल्ड पेलिकन, पेरिवियन पेलिकन, ऑस्ट्रेलियन पेलिकन।